नमस्कार। देश की सबसे बड़ी पंचायत में लोकहित से जुड़ी चर्चा के कार्यक्रम संसद संवाद में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं प्रीति सिंह। संसद का शीतकालीन सत्र विशेष रूप से महत्वपूर्ण है क्योंकि ये सत्र संसद के स्थायी सदन यानी राज्यसभा का 250वां सत्र है। देश के संसदीय लोकतंत्र में उच्च सदन के योगदान को रेखांकित करने के लिए राज्यसभा में ये सत्र स्मरणोत्सव के रूप में मनाया जा रहा है। लोकतंत्र के इस पुनीत पर्व पर संसद संवाद में प्रस्तुत है सामाजिक परिवर्तन और आर्थिक बदलाव लाने वाले अहम विधायी कार्यों पर सदन में हुई चर्चा का सारांश। This August House also demonstrated its resolve to check corruption by passing the pending Prevention of Corruption Bill and more importantly enabling hot pursuit of economic offenders who swindles resources and leave the country by passing the Fugitive Economic Offenders Bill. देश में आर्थिक अपराध करके विदेश भाग जाने वाले आर्थिक अपराधियों की नाक में कानूनी नकेल डालने के लिए मॉनसून सत्र में भगोड़ा आर्थिक अपराधी विधेयक 2018 राज्यसभा में ध्वनिमत से पारित कर दिया गया। मॉनसून सत्र के पहले ही हफ्ते में यह विधेयक लोकसभा में पारित किया जा चुका है। माना जा रहा है कि विजय माल्या, नीरव मोदी और मेहुल चौकसी जैसे कारोबारियों के देश में हजारों करोड़ रुपए का कर्ज लेकर विदेश फरार हो जाने पर लगाम लगाने के लिए यह कानून कारगर साबित होगा। आइए देखते हैं कि विधेयक पर सदन में सदस्यों ने अपनी क्या क्या राय रखी। श्री पीयूष गोयल टू मूव ए मोशन फॉर कंसिडरेशन ऑफ द फ्यूजिटिव इकोनॉमिक ऑफेंडर्स बिल 2018। ऑनरेबल चेयरमैन सर, आई बेग टू मूव दैट द फ्यूजिटिव इकोनॉमिक ऑफेंडर्स बिल 2018 बी टेकन इनटू कंसिडरेशन। सर, द फ्यूजिटिव इकोनॉमिक ऑफेंडर्स बिल 2018 सीक्स टू ले डाउन मेजर्स टू एम्पावर इंडियन अथॉरिटीज to attach and confiscate proceeds associated with crime, associated with scheduled economic offences and the properties of such fugitives who run away from the country after having cheated the banks or after having not fulfilled their economic obligations to the government in terms of tax and other dues. And the effort behind this is to deter people from running away from India and those who have run away from India to force them to come back and submit themselves to the process of law so that the instances of people running away and evading the process of Indian law by remaining outside the jurisdiction of Indian courts can be stopped, can be reduced, can be brought to the barest minimum. Sir, there have been many instances of economic offenders for the last several decades who have been fleeing the jurisdiction of Indian courts, sometimes in anticipation of commencement of proceedings, sometimes during the pendency of proceeding because you are not able to actually impound everybody's passport, you are not able to take action to stop them from leaving the country except through a due process of law. And the current laws as they stand have their own limitations in stopping people who flee the country in anticipation of or during the pendency of the proceedings. Therefore, it was felt necessary to provide an effective, expeditious and constitutionally permissible deterrent to ensure that such people cannot run away, or if they have run away, their properties can be impounded. And in this context, in the budget 2017-18, the Honorable Finance Minister had announced the intention of the government to introduce legislative changes or even a new law to confiscate the assets of such absconders till they submit to the jurisdiction of the appropriate legal forum. We are not only confiscating their assets, we are also providing how it will be managed and how it will be disposed of so that the dues that these people owe to the government of India, to the state governments, to the banks can be recovered from them. So the bill makes provisions for a special court which will be designated under the Prevention of Money Laundering Act to declare a person as a fugitive economic offender. And once a person who's been declared as a fugitive economic offender to take over his confiscate his properties, manage and dispose of the same. Fugitive economic offenders will be persons against whom an arrest warrant has been issued in respect of a scheduled offence, and we've listed out a whole number of criminal acts which come under the schedule.
where a person who has left India so as to avoid criminal prosecution or being abroad already refuses to come back to India and submit to Indian laws will be declared as a fugitive economic offender and appropriate action to impound his property and dispose of the same will be taken. The entire cases of such sort do not move into this special court and then burden these courts with so many cases that we are back to square one and decisions get delayed. We have kept a threshold of 100 crores to begin with, and all offences which are 100 crore and above will be first brought within the provisions of this law so that we can focus on the large cases, focus on large economic offenders, and for the rest of them, the existing laws will continue and there will be, hopefully with these large cases going out, the action in the other cases will be faster within the existing jurisdictional framework. We have also ensured that unless a person comes back and submits himself to the laws of India, the person will be disentitled from defending any civil claim in any other forum. We have also provided for appointing an administrator to manage and dispose of these proceedings. In order to encourage people who may already be out of the country or who may run out, but then realize that all their properties are being taken over, if at any point of time, in the course of the proceedings prior to the declaration as a fugitive economic offender, if the person returns to India and submits to the appropriate jurisdictional court, the proceedings under this law, the law that we are proposing today, may be terminated by the special court. If they are satisfied that the person is submitting to the law, this will encourage people to come back and defend their cases and ensure that due justice is done. But if somebody refuses to come back, I think he does not get any protection, and rightly so, because all of us and the entire nation is agitated about such people who run away from the country. All necessary constitutional safeguards in terms of providing a hearing to such accused person through their counsel, allowing him time to file a reply, serving notice of summons to him whether in India or abroad, and appeal to the High Court have been provided for in this law so that nobody can allege that he was not given a due opportunity to present his case before the special court. We are sure this special forum for expeditious confiscation of the proceeds of crime or any other property, both in India and abroad, held by such a fugitive economic offender, will be appreciated by all the honourable members of this august house. And I would deeply commend to this august house to consider and pass this bill in the national interest, in the interest of due justice against such people who have run away from India or who plan to run away from India in the future. Thank you, sir. Thank you, Minister. Honourable members, what is agitating the common man in the country, I would like to share from the chair, is that is the system so helpless that, okay, you confiscate his property, that's okay, one good step. Then what? Yeah. Then by the time you enter there, that's already this thing. The question people are now asking is, for which there is no satisfactory answer, that unless you have a treaty with the different countries simultaneously, so to extradite those people who are cheating us, looting us, and then going away and then taking shelter in some country or other. I am not mentioning any particular name, but we are all aware of what is happening in this country. So with all our wisdom and with all our this thing, we must come out with some ideas. I hope during the discussion, people can throw light on that aspect also and make further improvements to the law, simultaneously confiscation of the property, criminal prosecution, getting the person back so that there is a fear in the mind of those people. Otherwise, we make laws, we make them stringent, but at the end of the day, the result is
very this thing. So I hope that honorable members will keep that also in mind, the question I have posed, which is the question the people are posing to us. Motion moved. Sri Vivek K. Thanka to initiate the discussion. What is the statement of object of reasons for this act, for this bill? In short, it says the existing civil and criminal provisions are in law are inadequate to deal with the severity of the problems. And the second reason is the Fugitive Economic Offender, who we can call FEO, Bill 2018, to ensure that the Fugitive Economic Offender returns to India to face action in accordance with law. Now, before I travel into the law, I must tell you that the money which is stacked abroad, according to well-known economists, is only 10% of what stays in India. So the moot question is, what have we done to the 90% that stays in India? Now, the best case for the government is that we brought forward the policy of demonetization. Till date, we've not been able to get the figures of demonetization. How much black money have you unearthed after that? I am told, and that is what is in public domain, that you have received more than what you had even anticipated. So if that is the answer, then what is this bill going to do? Now, I want to know for sure, while I'll go into the provision a little later, when people like Lalit Modi, Mehul Chokshi, Vijay Mallya, Nirav Modi, now together they account for nearly 2,40,000 crores. Now, if that is the correct figure, what I'm stating, even if it is 10% less or 30% less or 40% less, it's a huge money. Now, all these people escaped India despite there being parallel laws to stop them. The problem that I foresee in all these cases is, are we a country where we enjoy making lot of laws with no action? I remember Mr. Naini Palkiwala once addressing one of the law conferences and saying, we are a country of too many laws. Now, you have so many parallel laws which deal with the same situation. How many times are you going to attach and confiscate the same property? You also talk of special courts. Now, special courts is become a panacea, as if it is going to solve all problems of this country. Now, if in PC Act, there will be special courts. For this bill, there will be special courts. For women, there will be special courts. For youth, there will be special courts. For SCST, there will be special courts. Now, are you even increasing the number of judges? I mean, today the state of affairs is high courts are short by 40% judges, lower courts are short by more than 50% judges. Out of the existing pool, you keep making special courts. What's going to happen to the rest of the cases? Now, please come to the bill. Now, in this bill, obviously, you have no jurisdiction for people who are outside the country, who may be also co-conspirators in a crime in India, but sitting abroad. For that, you have said that we have a UN convention which says that we should, that every country who is a signatory to that convention is allowed, it must follow and cooperate with the criminal law of each other country. Now, what I'm going to ask you, is this bill to be treated as a criminal, as a matter of subject of criminal law or civil jurisprudence? The only feature of this bill is that if an Indian or an individual who's based in India leaves India, either to evade arrest or to evade proceedings, to bring him back, all these proceedings will take place, which range from survey to attachment to confiscation. Now, would confiscation be a criminal proceeding or a civil proceeding? Now, if it is a civil proceeding, then foreign courts will not take it as a criminal case. They will take it as a civil case. Now, if you come to Section 3, just for a second, the provisions of this Act apply to any individual who is or becomes a fugitive economic offender on or after the date of coming into force of this Act. That is only when the Act comes into force that you can make a fugitive economic offender. Now, if all the big fishes have escaped, who already were
accused under different laws, whether it is Nirav Modi, Mehul Chokshi, or even Lalit Modi or Vijay Mallya, then what happens to those people now? Will they be covered under Section 3? I suppose they can be, because who is or becomes? But that will be a matter of debate again. If it is a criminal proceeding, it cannot be retrospective. If it's a civil proceeding, it can be retrospective. But in a civil proceeding, the other countries will not help you. They will only help you if it's a criminal proceeding. So there is a legal angle to the whole thing also, nationally and internationally. Now, similarly, when you come to Section 4, it says the director or any other officer not below the rank of deputy secretary, authorized by the director for this purpose, has reason to believe. Now, this is like the Income Tax Act, where you have reason to believe that somebody is doing a wrong. But the problem here is, you have authorized these officers to enter somebody's house without a court warrant, without witnesses. Now, if they go and plant something, will it be fair? A very big issue is that under the CRPC, whenever you enter somebody's house, there's always a warrant. And with a warrant, you also have two witnesses, independent witnesses. Now, if this minimum jurisprudence of natural justice is not followed, I'm sure in foreign jurisdictions, when you make a request against such persons, you will obviously not meet any success, because this will be cited against you. Now, there is also provision for attachment of property of third party. In the bill, you say that the third, we can go to the third party's house. If the third party says that, listen, you can't come to me without a warrant, then we will detain him for 24 hours and then take him to the magistrate or a gazetted officer concerned. Now, the point is, now here, if there is no provision for informing him about his right, third party, 12 o'clock at night or 10 o'clock at night, 100 people entering his house, what would he do? And next, if he wants to exercise that right, the next thing you will do is, he is detained for 24 hours and then travel time apart, he will be taken to the gazetted officer or to a magistrate. Now, all these are very draconian provisions for citizens, I'm talking of, from the point of citizens. And what are you achieving? I mean, the man has already fled. He's not coming back. All the properties that you wanted to attach, you could have attached under various laws. The only thing that you get is that picture of a police state where police is entering anybody's house, everybody's house without a warrant. Now, all these are, I'm sure internationally also, such provisions will not be appreciated. The best part is, when a fugitive appears, when the fugitive appears before the authority, the law says that proceedings will terminate because he's come back. Now, why? First of all, his assets are already attached under parallel laws. What is the incentive for him to come back? And I would further like to say that confiscation, when you do, it goes into the government kitty. Obviously, the whatever property you confiscate goes into a public kitty. And once it goes into a public kitty, then what happens? Till he comes back, then of course you have to release it. There are identical provisions in many other law. So what I'm wanting to know from the Honorable Finance Minister is, you have brought in a law. I'm sure you will give a lot of publicity to the action that you're going to take through this law. But this law is being made too little and too late. After you've allowed everybody to flee the country, you're making a law. I mean, all the big fishes are out of this country, and anyway, this is for the future, you can say. Okay, I accept it's for the future. So, but the problem is, even these big people, you expect that they're going to come back after this law? Are you convinced that they're going to come back after this law? Manyavar, mera ye kehna hai, ke problem hamari desh ki ye nahi hai ki hamare paas law nahi hai. Problem hamare desh ki hai ki we don't have the will to stop such people. Agar hamare desh mein will hoti to stop such people, to ye cheeze nahi hoti irrespective of this law. संसद संवाद में इस बार भगोड़ा आर्थिक अपराधी विधेयक 2018 आम राय से पारित कर दिया गया। सरकार का उद्देश्य ऐसे अपराधियों को कानून के शिकंजे में लाना है, ताकि ऐसे अपराध करके देश की अर्थव्यवस्था को नुकसान नहीं पहुंच सके। फिलहाल लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, लौटते हैं एक अंतराल के बाद, बने रहिए हमारे साथ, जारी है संसद संवाद। जो पहला विषय इस कानून के अंतर्गत है कि भगोड़ा जो है वो किसे घोषित किया जाएगा,
और मेरा ये मानना है कि सबसे पहले जब ये कहते हैं कि एक मछली सारे तालाब को गंदा करती है तो बड़ी मछलियों को पकड़ना बहुत आवश्यक है और इसलिए भगोड़ा घोषित करने के लिए इस बिल के अंतर्गत जो प्रावधान किया गया है कि 100 करोड़ रुपए से अधिक राशि के जो लोग हैं जिन्होंने देश को छोड़ दिया है और प्रोसिक्यूशन या अभियोजन पक्ष के सामने कानूनी रूप से जाने से जिन्होंने इनकार कर दिया है, जिन्होंने एक तरीके से देश के कानून को मानने से इनकार कर दिया है, उसके खिलाफ ये बिल लाया गया है। This August House also demonstrated its resolve to check corruption by passing the pending Prevention of Corruption Bill and more importantly, enabling hard pursuit of economic offenders who swindle resources and leave the country by passing the Fugitive Economic Offenders Bill. भगोड़ा आर्थिक अपराधी विधेयक पर राज्यसभा में काफी गंभीर चर्चा हुई। खुद सभापति महोदय ने दूसरे देशों से ऐसे आर्थिक अपराधियों को पकड़वाने के लिए संधियां करने की सरकार को ताकीद की। उन्होंने कानून पर कड़ाई से अमल सुनिश्चित करने की भी नसीहत दी। श्री भूपेंद्र यादव जी, सम्माननीय उपसभापति महोदय, अगर बिल की पृष्ठभूमि देखी जाए तो इस बिल का जो उद्देश्य है कि कोई भी व्यक्ति देश से ऊपर नहीं है और कानूनी प्रक्रिया का सबको पालन करना होगा। अगर कोई हिंदुस्तान का व्यक्ति हिंदुस्तान में चोरी करके, इकोनॉमिक ऑफेंस करके, ये सोच के अगर विदेश चला जाएगा कि देश के कानून उसका कुछ बिगाड़ नहीं सकेंगे, तो ये बिल उसके लिए एक बहुत महत्वपूर्ण औजार है। मैं यहाँ ये भी निवेदन करना चाहूँगा कि आपके समय में ब्लैक मनी की रिपोर्ट आई, व्हाइट पेपर आपकी सरकार ने जारी किया और उसमें यह लिखा, ब्लैक मनी कैन नॉट बी इफेक्टिवली फॉट अनलेस द जुडिशियल मशीनरी टू डील विथ इट्स स्पेशलाइज एंड ट्रायल ऑफ ऑफेंसेस इज एक्सपीडिशियस एंड पनिशमेंट एग्जाम्पलरी। तो आपने तो नहीं किया, आप तो व्हाइट पेपर लाके रह गए। और इतना ही नहीं, आपकी सरकार के समय में जो सेकंड एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन बना था, वीरप्पा मोइली साहब ने उसको हेड करा था, उस सेकंड एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन में भी इसकी रिकमेंडेशन की गई, लेकिन आपने तो नहीं किया। 1960 में लॉ कमीशन की रिपोर्ट आई थी इंसॉल्वेंसी और बैंकरप्सी की, 47 उसको 47 साल बाद लाने का काम हमने किया है। इस देश में लोग देश का पैसा खा के जाते रहे, लेकिन आप लोग कभी इंसॉल्वेंसी और बैंकरप्सी लॉ नहीं लेके आए। और सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय दिया, सुप्रीम कोर्ट को 3 साल हो गए थे हमारी सरकार आने के बाद, कैबिनेट का जो पहला निर्णय हमारे प्रधानमंत्री जी ने किया वो ब्लैक मनी पे एसआईटी बनाने का किया। इस देश में जो लंबे समय तक समस्या रही है वो समस्या ये रही है कि हम कानूनों को बना नहीं सके और दृढ़ता से उसका पालन नहीं करवा सके। यहां पर अप्रैल 2017 में फॉरेन मिनिस्ट्री के जवाब में 30 नाम हैं, 30 के 30 नाम सदन के पटल पर हैं, वो वही हैं जो 2004 से 2014 के बीच में बैंकों का ऋण लेकर के एनपीए हुए थे और देश छोड़ के भागे थे। इसमें किसी का दोष नहीं, लेकिन शासन व्यवस्था में सही समय पे कानून कैसे आना चाहिए। और माननीय वित्त मंत्री जी ने अपने बजट भाषण में कहा था कि हम ये कानून लाने वाले हैं। यह बात सच है कि 2008 में बैंकों द्वारा कुल 18.6 लाख करोड़ की राशि थी जो मार्च 2014 तक बढ़कर 52.15 लाख करोड़ रुपए हो गया। इसमें 36% जो स्ट्रेस प्रॉपर्टी थी वो बढ़कर 82% हो गई। देश में जो सबसे बड़ी समस्या, एक लंबे समय से जिस प्रकार से बैंकों का जो संचालन हुआ है, उस संचालन के कारण आज दुनिया में हम कह रहे हैं कि आकार में हम छठी बड़ी अर्थव्यवस्था हो गए हैं, पर हमारे सामने चुनौती भी है कि खराब ऋण के मामले में, जो खराब ऋण जो दिया गया उसके मामले में हम विश्व में 5वें स्थान पर हैं। और ये सबसे बड़ी चुनौती इसलिए है
कि देश में बहुत बड़ी जो आर्थिक संपत्ति है वो एनपीए हुई है और इसलिए हम इस अध्यादेश को तुरंत लागू करना चाहते थे। सबसे जो पहला विषय इस कानून के अंतर्गत है कि भगोड़ा जो है वो किसे घोषित किया जाएगा, और मेरा ये मानना है कि सबसे पहले जब ये कहते हैं कि एक मछली सारे तालाब को गंदा करती है तो बड़ी मछलियों को पकड़ना बहुत आवश्यक है, क्योंकि जो प्रोटेक्शन मिलता है उनके प्रोटेक्शन को रोकने के लिए एक कठोर कानून लाना आवश्यक है। और इसलिए भगोड़ा घोषित करने के लिए इस बिल के अंतर्गत जो प्रावधान किया गया है कि 100 करोड़ रुपए से अधिक राशि के जो लोग हैं जिन्होंने देश को छोड़ दिया है और प्रोसिक्यूशन या अभियोजन पक्ष के सामने कानूनी रूप से जाने से जिन्होंने इनकार कर दिया है, जिन्होंने एक तरीके से देश के कानून को मानने से इनकार कर दिया है, उसके खिलाफ ये बिल लाया गया है। जो पूरा इसका जो शेड्यूल तनखा जी ने पढ़ा है, वास्तव में ये वो इंसॉल्वेंसी और बैंकरप्सी में भी जुर्माना है, इनकम टैक्स में भी पेमेंट है जुर्माना है, एक्साइज में भी जुर्माना है, या तो जुर्माना है या आर्थिक अपराध है। तो जो सारे विषय जो अपराध की श्रेणी में आते हैं उसको इसके शेड्यूल के अंतर्गत डाला गया है। दूसरा जो विषय है कि इसमें जो निदेशक नियुक्त किया गया है उस नियुक्त निदेशक की भी एक कोई जिम्मेदारी तय की गई है कि वो जो लॉन्ड्रिंग की रोकथाम के लिए विशेष न्यायालय में ही जाएंगे, और इसलिए पीएमएलए में जो हमने अदालत को डेजिग्नेट किया है उस डेजिग्नेट में जाने के बाद उसके ठिकाने और संपत्तियों की जानकारी को दिया जाएगा, और जो संपत्ति जब्त का अधिकार है वो तुरंत नहीं है, वो रिकॉर्ड का सर्वेक्षण वगैरह करने के बाद 180 दिन का समय दिया जाएगा। सरकार ने किसी के भी नागरिक अधिकारों को छीनने का प्रयास नहीं किया गया, 180 दिन का समय देने के बाद यह विधेयक कुछ अधिकारियों को सर्वेक्षण करने, परिसर की खोज करने, आय को जब्त करने का अधिकार देता है। सर्च और सीजर के जो प्रोसीजर है वही प्रोसीजर होंगे जो सीआरपीसी में किए जाते हैं। दूसरी बात, अदालती कार्यवाही में भी पहले उस व्यक्ति को नोटिस जारी किया जाएगा, और नोटिस जारी करने के बाद कम से कम 6 हफ्ते का समय दिया जाएगा। तो ऐसा नहीं है जब आप गए हो और आपको जब 6 सप्ताह का समय है तो 6 सप्ताह के समय के अंदर आप अदालत में आकर के अपना विषय रख सकते हो, वरना ये माना जाएगा कार्यवाही को समाप्त कर दिया जाएगा। दूसरा, संपत्ति जब्ती की जो प्रक्रिया है, यदि व्यक्ति विशेष अदालत द्वारा निर्दिष्ट समय पर आने में विफल रहता है तो अदालत आवेदन सुनने की प्रक्रिया शुरू कर देगी, और कार्यवाही के समापन पर यदि न्यायालय संतुष्ट है कि वह व्यक्ति भगोड़ा आर्थिक अपराधी है तो न्यायालय उस भगोड़ा आर्थिक अपराधी घोषित करेगा, और इस तरह के व्यक्तियों और संपत्तियों की जब्ती की अपराध की जो आय से बने हैं वो बेनामी संपत्ति चाहे हमारे देश में हो और चाहे विदेश में भी उसको कब्जे में लेने का आदेश जारी कर सकेगी, और दावों को दाखिल करने से जो रोकने का प्रावधान किया गया वो उसकी संपत्ति के संबंध में जब वो नोटिस को छोड़ेगा तो उसी के संबंध में दिया गया है। और हमें यह ध्यान देना चाहिए कि अधिकांश आर्थिक अपराधों में जो सबसे बड़ा विषय है वो ऋण को ना चुकाना है। जो एनपीए एसेट है उसकी सबसे बड़ी समस्या है कि सरकार के द्वारा और बैंक का जो लिया हुआ पैसा है उसको ना चुकाना, ये जो मानसिकता है इस मानसिकता के खिलाफ एक कड़ा कानून लाना आवश्यक है। लोग अक्सर कहते हैं कि देश के अनुच्छेद 21 में हमने सभी लोगों को समान रूप से जीवन जीने का अधिकार दिया है, लेकिन कोई भी समान रूप से देश में जो नागरिक को जीवन जीने का अधिकार है वह वास्तव में उसको है जो देश में नागरिक के रूप में सम्मान पूर्वक तरीके से जीना चाहता है, जो देश की संपत्तियों को लेकर भगोड़ा बनना चाहता है उसके लिए बहुत अच्छा कानून है। और मैंने प्रारंभ में भी कहा है कि हमारे विभिन्न कमेटियों की जो रिपोर्ट आई है उसमें भी कहा गया है कि भारतीय अदालतों के आदेशों को विदेशी अधिकारियों की मदद से विदेशी राष्ट्रों में जो निष्पादित करने की प्रक्रिया है वो बहुत कठिन है। भारत कई देशों के साथ पारस्परिक कानूनी सहायता प्रत्यार्पण के लिए हमारी बायलेटरल ट्रीटीज़ हैं, लेकिन उन देशों की उसको हम विस्तार करेंगे, लेकिन उससे पहले जो व्यक्ति देश के धन को लेकर गलत तरीके से गए हैं उनका एक प्रकार से इस बिल के द्वारा प्रावधान करने का विषय किया गया है। सर, मेरे ये कहना है कि ये जो चेयरमैन साहब आज जो मुद्दा उठाया जब ये बिल का चर्चा शुरू होने का समय, कि कोई तो रास्ता निकाला जाए, कैसे किया जाए। पहली बात है एक्स्ट्राडिशन ट्रीटी, एक्स्ट्राडिशन ट्रीटी या डीटीटी है, कितने सारे देशों के साथ हिंदुस्तान के हैं सरकार बताए,
हमारे हिसाब से दुनिया के ओनली 48 कंट्री के साथ हमारा एक्सट्रेडिशन ट्रीटी है और एक्सट्रेडिशन अरेंजमेंट्स है और 9 देशों से, तो कुल मिलाकर 57 कंट्री से हमारा अरेंजमेंट है, एक्सट्रेडिशन अरेंजमेंट, और बाकी देश में नहीं है। तो रास्ता क्या है? हमारे तनखा साहब बोल रहे थे कि इंटरनेशनल कॉन्वेंशन है, यूनाइटेड नेशंस का कॉन्वेंशन है और मेंबर स्टेट्स जो है, जो सिग्नेटरी है, इसको उस स्तर पर ले जाना चाहिए। हिंदुस्तान की सरकार को यूनाइटेड नेशंस में चर्चा करना चाहिए कि बायलैटरल एग्रीमेंट हो, हर देश जो यूनाइटेड नेशंस का मेंबर है दूसरे देशों से बायलैटरल एग्रीमेंट हो, जिस देशों से हमारा अभी तक हुआ नहीं, क्यों नहीं हुआ, इसका जितना जल्दी हो सके इसको किया जाए। अभी सर इस बिल में बहुत सारे इनकॉन्सिस्टेंसीज है, जैसे कि बताया गया कि 100 करोड़ वो तनखा साहब ने उठाया था मुद्दा, कि 100 करोड़ से ज़्यादा अगर होगा, 100 करोड़ या उससे ज़्यादा होगा तो वो इकोनॉमिक ऑफेंडर है। क्यों? जो 90 करोड़ लिया, 99 करोड़ लिया, 95 करोड़ लिया, वो नहीं होगा। बैंकों का जो फ्रॉड किया हुआ है, कैसे किया है, बहुत सारे तरीका है। एक तरीका ये भी है कि मैंने 20 कंपनी खुला और 20 बैंकों से मैंने लोन लिया, किसी से 20 करोड़, किसी से 70 करोड़, किसी से 90 करोड़, किसी से 80 करोड़, कुल मिला के 500 करोड़ से ज़्यादा हमारा ग्रुप कंपनीज का है। तो ये भी एक तरीका है। तो जो 100 करोड़ बताया गया यहाँ, ये एकदम मेरे विचार से ठीक नहीं है, इसको सुधारना चाहिए। दूसरा है, अपने भूपेंद्र यादव भी समर्थन में बोल रहे थे कि सेल प्रॉफिट कॉन्फिस्केटेड प्रॉपर्टी, इसको सरकार काम में लगाएगा। लेकिन कॉन्फिस्केटेड प्रॉपर्टी का सेल प्रॉफिट सरकार कैसे काम में लगाएगा ये नहीं बताया गया। जैसे कि पंजाब नेशनल बैंक का 14,000 करोड़ चला गया, अगर कुछ पैसा बरामद होता है आखिर में प्रॉपर्टी कॉन्फिस्केट करने के बाद, तो क्या वो पैसा PNB के पास वापस आएगा कि नहीं? इस बिल में इस तरह कोई प्रावधान नहीं रखा गया। श्री ए नवीन कृष्णन, आई वेलकम दिस बिल एंड सपोर्ट दिस बिल, बट एट द सेम टाइम आई वुड लाइक टू मेक माय व्यू आल्सो फॉर द कंसिडरेशन ऑफ द गवर्नमेंट एंड एज वेल एज द ऑगस्ट बॉडी। हाउ फार प्रोसीजर्स हैव बीन कॉन्टेम्पलेटेड to attach the property, confiscate the property, or given to give opportunity to the fugitive offender, economic offender. But what is contemplated in the bill is not sufficient. It's subject to correction by the government and the august members of this house, because law can be passed by this parliament. I am of the view that run away from the country, that is flee from justice, can be made as an offence, and also failure to appear before the court consecutively for 3 times, 4 times, it can be made as a specific offence. From this date onwards, if the offender did not appear before the court, the economic offenders, scheduled offence offenders, if they fail to appear before the court and recall the warrant, that can be made as a specific offence, and then for which a punishment can be prescribed, and the punishment must be deterrent one. Even hanging can be given, hanging can be contemplated, minimum fine amount of 100 crores can be contemplated, nothing wrong in it. So you must create a new offence, we must give the ingredients of the offence, and their failure to appear before the court consecutively for 3 hearings, it is an offence. So because it is an economic offence, because the scheduled offence, and also the power is given to the central government to include any offence in the schedule. So 109 IPC, I think, is most important provision, must be included in the offence. Thank you, Sri Prasanna Acharya. Every citizen in this country now wants stringent law to check these bhagodas and bring back these bhagodas. And sir, under these circumstances you are going to pass this law. Let me clear it at the outset, sir, I am not against the bill.
I am also supporting these bills. But sir, I have certain apprehensions, I have certain doubts about the legality of the bill. And sir, I draw your kind attention to a landmark judgment of the Honorable Supreme Court in 2017, where the court, and it was a two-man bench, two-judge bench, sir, and the court clearly stated that no individual can be penalized without being convicted. Sir, government should examine whether such a law will be legally sustainable, as I am saying. As everybody has a right to justice and is presumed to be not guilty till proven guilty. I reiterate, I support this bill, but these are my apprehensions. Thank you. Thank you, Shri Harivansh ji. Harivansh ji. कानून के कुछ जानकारों का कहना है और यहाँ भी हमने माननीय कुछ कानूनविदों को सुना कि जो काम इस कानून से होगा वैसे अनेक कानून हैं फिर इस कानून भगोड़े आर्थिक अपराधी बिल फ्यूगेटिव इकोनॉमिक ऑफेंडर्स की जरूरत क्यों जरूर इस देश में कई कानून हैं जैसे पीएमएलए प्रिवेंशन ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट सरफेसी सिक्योरिटाइजेशन एंड रिकंस्ट्रक्शन ऑफ फाइनेंशियल एसेट्स एंड इन्फोर्समेंट ऑफ सिक्योरिटी इंटरेस्ट एक्ट IBC Insolvency and Bankruptcy Code, Benami Sampatti Len Den Act 1988, Companies Act 2013, Bharatiya Dand Sanghita IPC 1860, Dand Prakriya Sanghita 1973, CRPC. पर साथ ही सवाल है कि इन कानूनों के रहते हुए आज देश में क्या स्थिति है? देश से अब तक 31 बिजनेसमैन आर्थिक अपराधों को अंजाम देकर फरार हो चुके हैं। मार्च 2017 में हमने खुद इस राज्यसभा में शून्यकाल में मुद्दा उठाया था कि कैसे व्यक्ति जो भगोड़े हैं मैं उनका नाम लेना चाहूंगा क्योंकि वो व्यक्ति नहीं भारत में इस प्रवृत्ति के विशेषण बन गए हैं विजय माल्या जी वो भारत से वो 2016 में बाहर जाते हैं और 2017 में उनका 20 मिलियन डॉलर से बेंगलोर में पेंट हाउस बन रहा है जिस पर हेलीपैड उतरने की व्यवस्था है एक व्यक्ति जो देश से भगोड़ा है एक व्यक्ति जिस पर 9000 करोड़ से अधिक का देश का लोन है 2016 में वो देश छोड़ता है 2017 में वो अपना घर बनवा रहा है क्योंकि वो निश्चिंत है कि हमारा इस कानून से कुछ हो नहीं सकता इसलिए इस कानून की जरूरत थी मेरी दृष्टि में जो कानून अभी लाया गया मैं पुनः आपको बताना चाहूंगा कि 2017 में उत्तर प्रदेश की एक व्यवसायी महिला रितिका अवस्थी जो ब्रिटेन से निकाली गई वह सुप्रीम कोर्ट का अंडरटेकिंग देकर विदेश गई थी कि वह लौटेंगी पर कभी लौटी नहीं कोर्ट फटकारता है अधिकारियों को पर यहां के कानून वहां एप्लीकेबल नहीं है कोर्ट को भी मालूम है यह सरकार को बताना पड़ेगा कि इन परिस्थितियों में जो कानून ले रहे हैं तो जहां से प्रत्यार्पण संधि नहीं वहां से कैसे लोगों को लाएंगे यह कानून जो अब तक भगोड़े हैं उनको तो ठीक करेगा ही सबसे बड़ी सबक इस देश के भविष्य के लिए है इससे भावी भगोड़ों में भय पैदा होगा जो संपत्ति लेकर भागना चाहते हैं इलामारन करीम सर दिस इज बिकॉज ऑफ द नियो लिबरल पॉलिसी रेजिम इज ओनली रेस्पॉन्सिबल फॉर दिस इकोनॉमिक ऑफेंस इट इज नॉट दैट द इंसॉल्वेंसी लॉ कमिटी इज स्टडीइंग द फीसिबिलिटी ऑफ इंट्रोड्यूसिंग cross-border insolvency provisions. The committee is looking at the adoption of United Nations Commission for International Trade Law model on dealing with cross-border insolvency. The existing code provides only to enter agreement with foreign country, which is considered insufficient and time-taking. The Insolvency and Bankruptcy Code is the latest weapon on NPA war. But we are still lagging behind in adopting its powerful teeth on the light of on the high value corrupt corporates. On the other hand, large borrowers are extended mega discount on NPA amount. The government has to take stringent measures. Not only with this law has to be strengthened in the definition who are the economic offenders. Not only who have fled the country, those who are inside the country, living in the country,
they are defaulting willfully the bank loans. Those people also should be brought in the ambit of this law. फिलहाल लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, लौटते हैं एक अंतराल के बाद, बने रहिए हमारे साथ, जारी है संसद संवाद। व्यक्ति अगर समझता है कि मैंने कोई अपराध नहीं किया, मेरी प्रॉपर्टी वैध है, तो भागा क्यों है? आ जाए, देश में कानून की प्रणाली एकदम सक्षम है उसको न्याय देने के लिए। इसका पर्पज है भागे हुए आदमी को ये प्रोटेक्शन अपनी प्रॉपर्टी बचाने का ना मिले कि ना तो मैं आऊंगा कानून के सामने, पर कानून मेरा कुछ बिगाड़ नहीं सकता। This August House also demonstrated its resolve to check corruption by passing the pending Prevention of Corruption Bill and, more importantly, enabling hot pursuit of economic offenders who swindle resources and leave the country by passing the Fugitive Economic Offenders Bill. भगोड़ा आर्थिक अपराधी अध्यादेश 2018 के स्थान पर राज्यसभा में भगोड़ा आर्थिक अपराधी विधेयक लाया गया। कभी कभी अपने खिलाफ कार्रवाई की आशंका तो कभी मुकदमे लंबित होने का लाभ उठाकर आर्थिक अपराधी विदेश भाग जाते हैं, जिसकी वजह से इनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करने में बाधा उत्पन्न होती है। लेकिन भगोड़ा आर्थिक अपराधी कानून बनने से अदालत गुण दोषों की विवेचना करके इनसे बचाव का अधिकार भी छीन सकती है। श्री अनिल देसाई जी, आई थिंक द नॉन कन्विक्शन बेस्ड एसेट कॉन्फिस्केशन फॉर corruption related cases is enabled under provisions of United Nations Convention Against Corruption that has been ratified by India too in 2011. I think this Fugitive Economic Offenders Bill is adopting to the provisions of the same. Madam, this banking sector has been facing the loans which are being affected by these economic offenders, willful defaulters. It has been decorated with the help of some other agencies, some other people also. Political influence is one, but we should really be serious about it. That is, chartered accountants or the accountants who shape up their accounts, who window dress their accounts and help these the misdeeds of these economic offenders should also be checked. I think the legislation or the new, hitherto the chartered accountants which were controlled by the institution of chartered accountants, now I think it is being replaced by NFRA, that is National Financial Reporting Agency. I think National Financial Agency Reporting Agency plays a very vital role, and the government of India will be giving strength to and the required assistance and required power which is necessary to see that these misdeeds are arrested in the beginning. That otherwise this kind of situation which is happening in the financial institutions and banking sector, this will never be a will never take Indian economy to on a roadmap which is envisaged by the government of India or Prime Minister with his all dream projects which is to come true by 2020. Shri Vijay Sai Reddy ji, this bill disentitles the companies in which the offender holds majority stake or holds key managerial post in the company. See, what is the effect of this particular provision is, a person who holds majority stake or offender who holds majority stake or key managerial position in the company, when the bill disentitles the company, then the other shareholders will not have any rights. Such a prohibition might affect the interest of other stakeholders and can disrupt the normal functioning of the entity. In case of high value economic offenses, there are often large defaults at multiple places. There could be some cases in Calcutta, there could be some cases in Chennai, there could be some cases in Hyderabad. Because of the multiplicity of proceedings may lead to conflicting orders from different courts. So, the Honorable Finance Minister has to ensure that all the proceedings, wherever they are, in different places, have to come together and to be tried at one place. The economic offender may have assets spread across the world through web of holding companies.
registered in various tax havens. I suggest that the government needs to have stringent provisions to be able to lift the corporate veil in such circumstances. Shri Majid Memon ji. देखिए ये जो हमारा कोशिश है ना एक नया कानून लाने की, कानून की भीड़ से ये जरूरी नहीं कि न्याय होगा. मकसद हमारा न्याय करना है और इस मामले में न्याय मकसद जो है उसको हम अगर और शॉर्टन करें तो ये है कि कोई इकोनॉमिक ऑफेंस, जैसा आप कहते हैं इकोनॉमिक ऑफेंडर को भागने से रोकना, एक पहला मुद्दा. और दूसरा, अगर वो भाग जाए तो उसे वापस लाकर कान पकड़ के कानून के ऊपर करना, यही इसका मकसद है इस बिल का. अब पहला भाग देखिए और दूसरा भाग देखिए. पहले भाग में ये कि भाई वो अगर कोई बड़ा इकोनॉमिक ऑफेंडर है, जैसा कि आपने इसमें फरमाया, तो उसको उसके खिलाफ अगर अदालत ने वारंट जारी कर दिया तो ये हम सबकी जानकारी में, देश के 130 करोड़ लोगों की जानकारी में है कि वैसे किसी बड़े कॉरपोरेट के, सेलिब्रिटी के, बहुत अमीर आदमी के, किसी कारोबार धंधा करने के खिलाफ जब अदालत वारंट इशू कर देती है तो बड़ी खबर बन जाती है. टेलीविजनों पर, न्यूज़पेपरों पर चर्चाएं होने शुरू हो जाती है फौरन, जिस दिन वारंट जारी हुआ उसी दिन से. अब उसके बाद वो कैसे भाग जाता है, ये बड़ा महत्वपूर्ण सवाल है. क्या इमिग्रेशन में बैठे हुए लोग या और कोई रास्तों से जो एग्जिट हिंदुस्तान से हो जाता है भागने का रास्ता, वहाँ के लोगों ने इसकी दखल नहीं ली? ये सिर्फ उसी सूरत में भाग सकते हैं जब इनको कोई सहायता पब्लिक सर्वेंट से मिलती है. हमको चाहिए कि जहाँ हम इस भगोड़े के पीछे लगे हैं वहीं हम इस भगोड़े की सहायता करने वालों के खिलाफ भी कानून में कोई प्रावधान करें. मिनिस्टर, सबसे पहले तो जरूर बताना चाहूँगा कि ये कानून का सबसे पहला ओरिजिन अगर कुछ है तो एक यूनाइटेड नेशंस कन्वेंशन अगेंस्ट करप्शन, जिसको भारत ने 2011 में अपनाया था, उसके तहत ये कहा गया था कि कई ऐसे लोग हैं जो देश के कानून व्यवस्था से भाग जाते हैं, भगौड़े होते हैं, जो लोग कानून की व्यवस्था के सामने अपने आप को पेश नहीं करते हैं, ऐसे लोगों के ऊपर सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए और सभी देश मिलके एक दूसरे का सहयोग करें इन लोगों के ऊपर कार्रवाई सख्त करने के लिए. यानी अगर भारत में कोई कोर्ट कहे कि किसी फ्यूजिटिव की, किसी भगौड़े की प्रॉपर्टी कोई और देश में भी पाई जाती है, उसको भी भारत जब्त कर सके, उसमें भी कानूनी सहायता एक दूसरे देश एक दूसरे को दें. बेसिकली कहने का तात्पर्य ये है कि व्यक्ति ऐसा नहीं चाह सकता है कि पहले मेरा कन्विक्शन हो तभी मेरी प्रॉपर्टी ली जाएगी, और लेकिन कन्विक्शन के लिए मैं सामने पेश ही नहीं होऊंगा, मैं तो विदेश में बैठा रहूंगा या किधर शे ले लूंगा. तो ये यू कैनॉट हैव द केक एंड ईट इट टू. तो इसको रोकने के लिए यूनाइटेड नेशंस ने ये कानून की चर्चा की थी 2011 के बाद. मैं समझता हूँ बातचीत रही होगी इसको लाने की, पर मुझे खुशी है कि आज ये सदन पारित करके इसको कानून के रूप में बनाएगा और आगे की कार्रवाई इसके तहत हम कर सकेंगे. माननीय अध्यक्ष जी ने एक विषय उठाया था कि हमने साथ साथ में एक्सट्रेडिशन ट्रीटीज़ भी करनी पड़ेगी देशों के साथ, जिससे हम लोगों को ला सकें. मुझे आपको बताते हुए खुशी होती है सर कि अभी अभी पार्लियामेंट में, हमारे राज्यसभा में 22 मार्च को एक प्रश्न के उत्तर में विदेश मंत्री जी ने कहा था कि अभी तक हमारे पास 48 कंट्रीज 48 देशों के साथ एक्सट्रेडिशन ट्रीटी साइन हो चुकी है और ये क्रम हम बढ़ाते रहे हैं, और जब जब नए देशों के साथ चर्चा खत्म हो जाती है, नेगोशिएशन खत्म होती है, इसको बढ़ा के कोशिश रहेगी कि विश्व के सभी देश इसमें एक दूसरे का सहयोग करें. अगर एक्सट्रेडिशन ट्रीटी नहीं हो तो भी हमारे प्रयास जारी रहते हैं डिप्लोमेटिक एंड अदर चैनल्स के माध्यम से व्यक्ति को वापस लाने के लिए. अगर हमें कोशिश करनी है कि बड़े ऑफेंडर्स के ऊपर जल्द से जल्द कार्रवाई हो, देश का पैसा वापस आए, तो उस वजह से इस कानून को 100 करोड़ एंड अबव ऐसा बनाया गया है. जो 100 के नीचे है उनके अलग अलग कानून के अंतर्गत तो उनके ऊपर भी कार्रवाई जो आज चल रही है फ्यूचर में करी जाएगी, वो अपने नॉर्मल कोर्स में चलेगी.
लेकिन स्पेशल कोर्ट को इतना क्लॉग और बिजी ना कर दें कि फिर पुरानी व्यवस्था पे चले जाएं, बड़े छोटे सब एक साथ लाइन में खड़े हैं। किसी ने एक एक्सक्लूसिव कोर्ट की भी चर्चा की थी, एक प्रकार से एक्सक्लूसिव कोर्ट है। और पीएमएलए के तहत जो एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट के कानून है, प्रिवेंशन ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट, उसके तहत ये स्पेशल कोर्ट बनाए जाएंगे और उसके अंतर्गत कार्रवाई की जाएगी, सो दैट द सीरियस ऑफेंडर्स आर डेल्ट विद मोस्ट इफेक्टिवली और स्पेशल कोर्ट्स का बर्डन कम रखा जाए और उस पर लगातार कार्रवाई करके आउटकम्स अच्छे मिले। एक प्रश्न ये उठाया माननीय तनका जी ने कि ये क्रिमिनल है या सिविल है। इस बिल के जो शेड्यूल में सभी कानून लिखे हैं जो इसके तहत आते हैं, वो सब इकोनॉमिक ऑफेंसेस हैं। और क्लॉज ऑफ प्रिपोंडरेंस ऑफ प्रोबेबिलिटी जो 16(3) में दी गई है, उससे कोई मैटर कोई सिविल मैटर नहीं बन जाएगा। तो ये क्रिमिनल प्रिवेंशन ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट के तहत ही कानून बनाया गया है और इसमें कोई प्रिपोंडरेंस में इसके इस कानून के तहत कोई पीछे नहीं ढकला जाएगा, क्योंकि ये वैसे भी स्पेशल कोर्ट के अंतर्गत आएगा, कोई और केस इसमें नहीं होंगे। तो मैं समझता हूँ इसकी प्राथमिकता कायम रहेगी। इसी प्रकार से सर्च सीजर के जो प्रावधान है, 100% प्रिवेंशन ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट 2002 से इसमें लाए गए हैं, तो सभी प्रिकॉशन जो उसमें रखे गए हैं वो यहाँ भी रखे गए हैं। सेफगार्ड जैसे रीजंस टू बी रिकॉर्डेड इन राइटिंग बिफोर एनी सर्च और सीजर और क्वेश्चनिंग कैन टेक प्लेस बाय अ डायरेक्टर लेवल ऑफिसर। और साथ ही साथ में दो इंडिपेंडेंट विटनेसेस का प्रावधान 9(e) में रखा गया है। तनका जी ने एक विषय उठाया कि अटैचमेंट ऑफ प्रॉपर्टीज तो सरफेसी में भी हो सकता है, दूसरे कानून में भी होता है डीआरटी में, तो नए कानून की जरूरत क्या थी। सभी माननीय सांसद जानते हैं कि अभी जो कानून है उसमें प्रक्रिया भी बड़ी धीमी है, कोर्ट्स के सामने बहुत सारे केसेस हैं, लंबे समय तक विलंब हो जाता है और साथ ही साथ अलग अलग राज्यों में अलग अलग कोर्ट केस करके इन सब प्रॉपर्टीज़ को जब्त करना पड़ता है। इस कानून में हमने एकदम टाइम बाउंड एफिशिएंट और इफेक्टिव प्रोसेस ड्रॉप किया है जिसके तहत जल्द से जल्द प्रॉपर्टी जब्त की जा सके। और जब तक वो नहीं होगा तो ना तो डिटरेंट होगा लोगों को भागने से, और जो ऑलरेडी भगौड़े बन चुके हैं उनको ये भी डर नहीं रहेगा, जिसके कारण हम सोचते हैं कि कुछ लोगों को हम वापस ला पाए, कि तुम्हारी आपकी प्रॉपर्टी जब जब्त हो सकती है और जब्त हो जाएगी समय सीमा में, उस डर के कारण लोग को हम वापस ला सकेंगे। इसी के साथ साथ जुड़ा हुआ एक विषय आया कि प्रिंसिपल ऑफ नॉन कन्विक्शन बेस्ड एसेट कॉन्फिस्केशन आप कैसे कर रहे हो, मतलब अभी तक तो कन्विक्शन हुई नहीं है और आप किसी की संपत्ति जब्त कर लेते हो। तो मैं बताना चाहूँगा कि इस कानून के तहत कोई नया ऑफेंस नहीं आ रहा है, कोई ओल्ड ऑफेंस के लिए व्यक्ति भाग गया है देश से उसकी संपत्ति सिर्फ जब्त हो रही है, तो इसलिए कन्विक्शन वगैरह तो उस ऑफेंस के तहत होता है ना होता उसके ऊपर डिपेंड करता है। और मैं समझता हूँ ये कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड है, व्यक्ति अगर समझता है कि मैंने कोई अपराध नहीं किया, मेरी प्रॉपर्टी वैध है, तो भागा क्यों है, आ जाए, देश में कानून की प्रणाली एकदम सक्षम है उसको न्याय देने के लिए, आके ही शुड सबमिट हिमसेल्फ टू द लॉ और उनको न्याय मिलेगा, तो संपत्ति जब्त भी नहीं होगी। इसका पर्पज है भागे हुए आदमी को ये प्रोटेक्शन अपनी प्रॉपर्टी बचाने का ना मिले कि ना तो मैं आऊंगा कानून के सामने पर कानून मेरा कुछ बिगाड़ नहीं सकती है। एक प्रश्न ये आया कि आर वी डिसएंटाइटलिंग अंडर क्लॉज 14 द पर्सन टू हिज राइट टू एक्सेस कोर्ट्स। मैं समझता हूँ ऐसा तो कोई प्रावधान नहीं है। अगर आप पढ़ें कानून में क्लॉज 14 को तो बहुत स्पष्ट रूप से शब्द शाल नहीं यूज किया गया, मे यूज किया। कहने का तात्पर्य यह है कि हम कोई डिसएंटाइटल नहीं कर रहे, हम कोई किसी के अधिकार नहीं छीन रहे, लेकिन यही प्रश्न उठता है आदमी भी भाग गया सामने नहीं आ रहा है और आप कुछ एक्शन भी नहीं ले सकते हो, तो कोर्ट तय करेगा कि इक्विटी किसमें है, व्हाट इज इक्विटेबल, कि क्या उसको अलाउ किया जाए विदेश रहे भागा रहे और उसकी संपत्ति को हम हाथ नहीं लगाए, और या उसको अपनी संपत्ति बचानी है तो वापस आके कोर्ट के सामने अपने आप को पेश करें। ये हमने अधिकार कोर्ट पे छोड़ा है। माननीय श्री कृष्णन जी ने विषय उठाया कि 3 बार कोई व्यक्ति अगर कोर्ट के समक्ष नहीं आए
तो उसको एक ऑफेंस बना लिया जाए। वैसे हमने इसमें कोई नया ऑफेंस बनाया ही नहीं है और तीन बार आने का तो सवाल ही नहीं है क्योंकि वैसे ही वो भागा हुआ है। हमने नोटिस दिया वापस आने के लिए 90 दिन या जितने भी समय का, उस समय में आ गया तो विषय खत्म है। तो इसमें हमने PMLA के तहत इस एक्ट को बनाया, तो एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट विल बी द इन्वेस्टिगेटिव एंड इम्प्लीमेंटिंग अथॉरिटी, और जो डायरेक्टर डिप्यूटी डायरेक्टर ED के हैं वो एप्लीकेशन फाइल करेंगे स्पेशल कोर्ट के सामने किसी व्यक्ति को फ्यूजिटिव इकोनॉमिक ऑफेंडर डिक्लेयर करने के लिए अगर वो भाग के जाएगा। श्री विजय रेड्डी जी ने पूछा था व्हाई डज द कंपनी गेट डिसएंटाइटल्ड इफ द क्लेम इज फाइल्ड बाय इंडिविजुअल बैनिंग अ कंट्रोलिंग बारिंग अ कंट्रोलिंग राइट इन द कंपनी। बहुत अच्छा सवाल था। व्हाट अबाउट द राइट्स ऑफ माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स? मैं बताना चाहूँगा कि आप सब को ध्यान हो गया ऐसे कई केसेस हुए जो मालिक कंपनी का मालिक खुद ही एक प्रॉक्सी को खड़ा करके उस कंपनी को प्रोटेक्ट कर लेता है माइनॉरिटी राइट्स के आड़ में। दिस इज ओनली टू अवॉइड प्रॉक्सी क्लेम्स ऑन बिहाफ ऑफ फ्यूजिटिव इकोनॉमिक ऑफेंडर्स। और अगर कोर्ट को लगे कि जेन्युइन केसेस है और ये प्रॉक्सी नहीं है तो कोर्ट के पास तो पूरा अधिकार है कि उस कंपनी के क्या एसेट्स जब्त करना क्या नहीं करना। कानून कोई हर एक चीज निर्धारित नहीं करता, वो कोर्ट निर्धारित करता है। तो मैं समझता हूँ कि कोई कंपनी डिसएंटाइटल नहीं होगी जब तक फैक्ट्स ऑफ द केस कानून के समक्ष ना रखे जाए और वो जेन्युइनली किसी कंपनी के ऊपर ये एक्शन लेने की आवश्यकता ना हो। क्या गवर्नमेंट कोई ऑफेंस को ओमिट कर सकती है शेड्यूल से? इस पर कई मान्य सदस्यों ने आपत्ति जताई। ये हम सभी जानते हैं कि अगर बार बार हमें कानून को बदलना पड़े और यहाँ लाना पड़े तो इतना इस सदन का समय बार बार जाएगा कि हम बाकी अपने काम पूरी तरीके से कर नहीं पाएंगे, इसलिए शेड्यूल में रखा गया है। लेकिन शेड्यूल कभी भी बदला जाता है तो नोटिफिकेशन दोनों हाउस ऑफ पार्लियामेंट के समक्ष रखी जाती है। इस कानून का तो उद्देश्य है कि लोगों को वापस लाने की चेष्टा की जाए और दूसरों को भागने से रोकने के लिए प्रोत्साहित किया जाए। विजय माल्या, नीरव मोदी, मेहुल चौकसी जैसे आर्थिक अपराधियों पर लगाम लगाने के लिए भगोड़ा आर्थिक अपराधी विधेयक 2018 को जरूरी मानते हुए सभी सदस्यों के साथ सभापति महोदय ने भी अपने विचार रखे। वहीं कॉरपोरेट कार्य मंत्री पीयूष गोयल ने माना कि वर्तमान कानून ऐसे अपराध पर लगाम लगाने के लिए पर्याप्त नहीं है। वहीं मंत्री महोदय ने इस कानून का दुरुपयोग नहीं होने का भरोसा भी दिया। अगले अंक में हम फिर हाजिर होंगे देश की सबसे बड़ी पंचायत में जनहित के किसी मुद्दे पर होने वाली अहम चर्चा के साथ। तब तक के लिए दीजिए इजाजत। नमस्कार।